क्या आपने कभी सोचा है हमें योनिंग क्यों होती है, हम उबासी क्यों लेते हैं? चलिए आज जानते हैं इसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट। जब हम लोग बोर हो रहे होते हैं या फिर हम लोग कोई काम नहीं कर रहे होते तो हमें उबासी आती है। उस समय हम लोग ऑक्सीजन कम लेते हैं एज कम्पेयर टू जब हम लोग ज़्यादा काम कर रहे होते हैं या फिर मेहनत वाला कोई काम कर रहे होते हैं। जब हम लोग कोई काम नहीं कर रहे होते हैं तो हमारे ऑक्सीजन का लेवल जो है बॉडी में वो कम हो जाता है एज़ कम्पेयर टू जब हम लोग ज़्यादा काम कर रहे होते हैं। इस कारण से हमारी उबासी इसलिए आती है ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन को ले सकें और अपने बॉडी के ऑक्सीजन लेवल को बनाए रख सकें और ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ सकें। कैसी लगी आप लोगों को जानकारी? ऐसे ही बेहतरीन और अच्छे तथ्य के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें, एएस ऑनलाइन के साथ जुड़े रहें। जय हिंद।